उस समय के लिए इमरजेंसी पॉइंट कभी भी हो सकता है। H9 इस पॉइंट को कहा जाता है जो हमारी ये है लेफ्ट हैंड। सब अपना लेफ्ट हैंड उठाएंगे, देखिए एक बार, ये देखिए, हाँ जी, बहुत अहम पॉइंट है। किसी को हार्ट अटैक पड़ जाता है कभी भी किसी भी वजह से, तो हमारे लेफ्ट हैंड की जो ये फिंगर है H9 इसका पॉइंट है, इसको हार्ट मेरिडियन कहा जाता है। इसको आप जोर से दबा दीजिए, जोर से ट्विस्ट कर दीजिए, जैसा आपको आता है उसका रुका हुआ लिम्फ जो है अंदर, जिसकी वजह से उसको अटैक पड़ा, वो चल पड़ेगा और वो होश में आ जाएगा। फिर डॉक्टर एम्बुलेंस आए, जब तक आती है तो उसकी जान बच सकती है। ये बहुत जबरदस्त है। ऐसे ही आपके बगल में ये है कमर से संबंधित दिक्कत के लिए, ये इसको हमारे स्पाइन कहा गया है। ये आपकी साइड का है।